بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله حدثني أحمد بن المقدام حدثنا الفضيل بن سليمان حدثنا أبو حازم حدثنا سهل بن سعد الساعدي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخندق وهو يحفر ونحن ننقل التراب ويمر بنا فقال اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. ناشتے سے فراغت کے بعد جو حدیث پڑھی گئی یہ وہی حدیث ہے جو کچھ دیر پہلے حدیث نمبر 2 کے تحت بھی پڑھی گئی تھی. فرق صرف اتنا ہے جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ پچھلی روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اور یہ روایت سہل ابن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. دو الگ الگ صحابی ہیں پر واقعہ ایک ہی ہے. البتہ اس واقعے کے اندر جو ابھی پڑھی گئی ہے حدیث نمبر 3 کے تحت میں جو روایت ابھی پڑھی گئی ہے اس روایت کے شروع میں جو بات حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا وہ قابل غور ہے. کہتے ہیں کننا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الخندق کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خندق میں تھے. وہو یحفر ونحن ننقل التراب آپ خندق کھود رہے تھے اور ہم مٹی منتقل کر رہے تھے, یعنی آپ کھود رہے تھے اور ہم اس کو باہر لے جا رہے تھے, اس کو منتقل کر رہے تھے, اس کو ہم ڈھو رہے تھے. وَيَمُرُّ بِنَا فَقَال اور ہمارے پاس سے گزرتے ہوئے آپ نے فرمایا اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ فاغفر للانصار والمہاجرہ. اور پیچھے جو روایت گزری ہے اس کے اندر اس سے تھوڑا ہٹ کر کے بات کہی گئی ہے. کیا ہے اس کے اندر؟ ہاں نہیں وہ نہیں, یحفرون الخندق جو حدیث نمبر 4 کے اندر ذکر ہے, یحفرون الخندق اور حدیث نمبر 3 کے اندر بھی ہے. خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى الخندق فاذا المهاجرون والانصار یحفرون کہ صحابہ کرام یہ خندق کھود رہے تھے اور خندق کھودنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی لکھا ہوا وینقلون التراب على متونهم کہ وہ لوگ مٹی ڈھو رہے تھے اپنے پیٹ پر رکھ کر. یہاں کہا گیا ہے متون, متن کی جمع ہے, اس سے مراد پیٹ ہے. لیکن پیٹ کے کس حصے پر رکھ کر کے ڈھوتے تھے اس سے کلیئر نہیں ہوتا, آگے ایک روایت ہے اس سے کلیئر ہوتا ہے, وہ حدیث نمبر 13 ہے 12 ہے 12 میں اس کے لکھا ہوا ہے وَنَنْقُلُ التُّرَابَ عَلَىٰ أَكْتَادِنَا يَرْحَمْكَ اللَّهُ نَحْنُ نَحْفِرُ الْخَنْدَقِ ہم خندق کھود رہے تھے وَنَنْقُلُ التُّرَابَ عَلَىٰ أَكْتَادِنَا اور کندھے کے بیچ میں رکھ کر کے اسے ڈھو رہے تھے. مُجْتَمَعُ الْكَتْفَيْن اقتاد قتد کی جمع ہے, اقتاد اس کی جمع ہے قتد کاف تا دال, یہ اقتاد لکھا ہوا ہے قتد کی جمع ہے. کتف یہ حصہ کتف کہلاتا ہے دونوں طرف, اس کے بیچ کا جو حصہ ہے اس کو قتد کہتے ہیں. یہ کتف ہے وہ قتد ہے, یہ کتف ہے یہ حصہ کتف کتف, اب اس کے بیچ میں جو حصہ بچتا ہے اس کو قتد کہتے ہیں.
उसको क्या कहते हैं? कथन। हाँ? कतिफ, दोनों तरफ, दोनों बाजों को लेकर के जो हिस्सा है वो कतिफ है, और दोनों बाजों के बीच में जो हिस्सा है रीढ़ की हड्डी से जुड़ा हुआ ऊपर तक, वो जो हिस्सा है ऊपर का वो कथित कहलाता है। तो साहबा कहते हैं हम मिट्टी उसी पर, पीठ के इस हिस्से पर, दोनों कंधों के बीच में मिट्टी वहां रख करके हम ढो रहे थे। इससे पता चलता है कि वो एक मजबूत जगह है, कि अगर भारी चीज, वजनी चीज वहां इंसान रख करके चलता है तो वह आराम के साथ चल सकता है, और उसको लेकर के चलने में उतनी परेशानी नहीं होगी जितना कि उससे हट करके किया जाए। तो ये काम सहाबे कराम रज़ियल्लाहु ताला, अच्छा 13 नंबर वाले में भी है, वनहनु नक़्लु तुराब अला अक्तादिना, 12 और 13 दोनों में। तो ये दो तरह की अलग अलग रिवायतें हैं। एक से पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक खोद रहे थे, दूसरे से पता चलता है कि सहाबा खोद रहे थे। एक से पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोद रहे थे और सहाबा उसको मुंतकिल कर रहे थे, और दूसरी रिवायत के अंदर सहाबा खुद खोद रहे थे और खुद ही मुंतकिल कर रहे थे। दोनों में कोई टकराव नहीं है, दोनों बातें पाई गई हैं, यानी सहाबे कराम ये काम भी कर रहे थे और वो काम भी कर रहे थे। खोदने के काम में भी वो शरीक थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और ढोने वाले काम को भी सहाबे कराम कर रहे थे। तो खुदाई में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो लोग भी शरीक थे, और जो कुछ खुदाई के बाद मिट्टी या पत्थर उससे निकलता था उसको मुंतकिल करने के लिए सहाबे कराम वो एक दूसरे के साथ मिलजुल करके उसको बाहर ले जा रहे थे। ये है वाकया जो इन तमाम अहादीस के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा से मुतालिक गज़वे खंदक की मुनासिबत से पेश आया, उसे ज़िक्र किया गया है। इससे एक वाज़ह सिचुएशन खुल करके सामने आती है कि जो पहली हदीस के अंदर ये कहा गया था, जो सबसे पहली हदीस है हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, और जो इस किताब यानी किताबुर रिकाक से मुतालिक है, अल्लाहुम्मा ला आयशा इल्ला आयशुल आखिरा फअस्लिहिल अंसारा वल मुहाजिरा, यानी गोया कि डायरेक्ट जिसका ताल्लुक रिकाक से है मुअल्लिफ ने सिर्फ उसी पर इक्तफा कर लिया है, बाकी जो वाकया है उसके पहले और उसके बाद उन चीज़ों को यहाँ पेश नहीं किया गया, पर वो दूसरी जगहों पर मौजूद है। तो ये जो दुआ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुबान मुबारक से सहाबे इकराम के लिए निकली, इस दुआ के अंदर क्या पैगाम है या क्या चीज़ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बताना चाहते हैं? तामुल करें कि इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो जिंदगियां दी हैं, एक दुनियावी जिंदगी और एक उखरवी जिंदगी, ये दो जिंदगियां हैं। और यहां जो बात कही जा रही है, पहले नफी की जा रही है सारी जिंदगियों की, और इस बात किया जा रहा है सिर्फ एक जिंदगी का, और वो है आखिरत की जिंदगी, जबकि हकीकत अमर में मामला ये है कि आखिरत के अलावा दुनिया की भी जिंदगी अल्लाह ने दी है इंसान को। मामला क्या है कि अल्लाह ने इंसान को दो तरह की जिंदगियां देने की बात कही है, दुनिया की जिंदगी और आखिरत की जिंदगी, दो अलग अलग जिंदगियां हैं। तो यहाँ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमा रहे हैं अल्लाहुम्मा ला आयशा, ये नफी
एक किस चीज का है, ला नाफिया लिल जिंस, ला नाफिया लिल जिंस, यानी जिनसे ऐश की नफी की जा रही है कि कोई ऐश है ही नहीं, कोई जिंदगी है ही नहीं सिवाय आखिरत की जिंदगी के। तो इसका क्या किया जाए, दुनिया की जिंदगी का कहां से उसको साबित किया जाए, हम लोग तो भी दुनिया ही वाली जिंदगी जी रहे हैं, इसमें तो नफी कर दी गई, ला आयशा इल्ला आयशुल आखिरा, नफी कर दी गई कि कोई जिंदगी है ही नहीं सिवाय आखिरत की जिंदगी के। जिंदगी तो है, जिंदगी तो है, जिंदगी बहुत महदूद है, छोटी छोटी है। आखिरत की जिंदगी का डिपेंड जो है वो असल इस जिंदगी में आप कैसे गुजार रहे हैं उससे उसका लिंक बनता है, और यही असल में रिजल्ट है उधर का, तो इस तरह से पूरी एक ही यूनिट एक ही चीज है और ना खत्म होने वाली है आखिरत के मुकाबले में। सारी बातें हक पर मबनी हैं जो आप तमाम ने जिक्र की है, लेकिन मैंने मजाल छोड़ा हुआ है क्योंकि गुंजाइश वाली चीज है, आती रहती है। तो हर एक को कोशिश करने का पूरा पूरा मौका है, क्योंकि हम दुनिया की ज़िंदगी जी रहे हैं तो दुनिया की ज़िंदगी को साबित करना ये हमारा हक है। हैं जी, बेशक बेशक बेशक, यही बात कई लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह जिक्र की है। नुसूस को अगर सामने रखेंगे तो एक चीज़ ऐसी भी है जिसका आप तस्करा नहीं करना चाह रहे हैं, खामोशी से उसको साइड की हुई है, है? करीब पहुंच रहे हैं, और जो किताबुल रिकाक से ज़्यादा करीब है, बारकल्लाह करीब करीब पहुंच रहे हैं। किताबुल रिकाक से जिसका बहुत गहरा रिश्ता है, तो हाँ ये बात माशाल्लाह मिसबाहुल ज़ुजाजा की तरफ से है। देखिए फना और बका की बात है यहाँ पे, है बेशक मा इंदकुम यनफत व मा इंदल्लाही बाक, मा इंदकुम यनफत व मा इंदल्लाही बाक, ये सब फानी चीज़ें हैं, जो यहाँ है वो फ़ानी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को फ़ानी से बाकी का सफ़र करवाया, यानी फ़ानी को फ़ानी की हैसियत से देखो, बाकी की हैसियत से मत देखो, तो फिर आप आखिरत के लिए कर सकेंगे। जानते हैं हो क्या रहा है, फ़ानी के लिए बाकी की हैसियत से हम कोशिश कर रहे हैं, यहाँ का घर बनाने के लिए, यहाँ का घर बनाने के लिए हमारी जो कोशिशें हो रही हैं वो ऐसे हो रही हैं जो हमेशा हमेशा के लिए यही हमारा घर है। जो हमारी कोशिशें हैं, जो हमारे तसव्वुरात हैं, जो हमारे आमाल हैं, जो हमारी सोच है, तो जिस जहत में हम चल रहे हैं और जिस सोच के साथ चल रहे हैं उससे लगता नहीं है कि हम फना वाला मामला इसके साथ कर रहे हैं।
اور اس کے برخلاف بقا والے کے تعلق سے ہمارا جو معاملہ ہے سوتیلا پن کا شکار ہے. یعنی جتنی کوششیں اس فنا کے لیے ہو رہی ہیں اس کی آدھی کوششیں بھی اگر اس بقا والے کے لیے ہو جاتی تو یہ تسلی کی چیزیں ہوتی. لیکن عشر عشیر بھی نہیں حاصل ہو رہا ہے. آپ ذرا اطمینان سے غور کریں, جو کچھ بھی یہاں رب کریم نے انسان کو دیا ہوا ہے, جو کچھ بھی, اب جو کچھ میں سب کچھ داخل ہے, دیا ہوا ہے, اس کی دو شکلیں بنتی ہیں. جو کچھ رب نے دیا ہوا ہے, زین للناس حب الشہوات سے لے کر کے آخر تک, جو کچھ بھی رب کریم نے یہاں دی ہوئی ہیں اس کی دو شکل بنتی ہے. نمبر ایک, اما ان یزول عنک و اما ان یزول, یعنی ہوا, یعنی ہوا اما ان یزول عنک و اما ان تزول انت عنہ. یہ دو شکلیں بنتی ہیں, اما ان یزول یعنی ذالک الشیء, اما ان یزول عنک و اما ان تزول انت عنہ. یعنی وہ سامان جو آج آپ کو دیا گیا اور ڈھیر ساری خوشیوں کے ساتھ ہم مگن ہوئے, رب کریم نے خاموشی سے ہم سے اس کو چھین لیا. ایسا نہیں ہوتا, راتوں رات آدمی روڈ پہ آ جاتا ہے, ہوتا ہے کہ نہیں؟ بغداد کے اندر ایک بہت بڑا حادثہ ہوا, 656 ہجری میں, 656 ہجری میں. وہ لوگ جو دنیا کی سب سے عظیم و شان ترین خلافت کے تحت زندگی گزار رہے تھے, ہر طرح کی نعمتیں رب کریم نے انہیں بخشی ہوئی تھی, دیکھتے ہی دیکھتے وہی بغداد مقتل بن گیا. اور نہر دجلہ ایک بار سرخ ہو کر کے بہا کئی دنوں تک, اور پھر وہی کئی دنوں تک کالا ہو کر کے بہنے لگا. سرخ کیوں ہوا؟ خون کی وجہ سے. اور کالا کیوں ہوا؟ کتاب کالی ہے یا سفید ہے؟ جلا دیا. اچھا, کتابوں کو جلا دیا. حبر کی وجہ سے ہوا, کیونکہ پہلے روشنائی سے لکھتے تھے, ابھی تو پرنٹ شدہ ہے, پانی میں چلا جائے تو روشنائی اس کی نکلتی نہیں ہے, لیکن پہلے قلم سے اس کو روشنائی کے ساتھ ملا کر کے لکھتے تھے. اب ایسے میں اگر آپ جیل پین کا تصور کریں, جیل پین, ایک بول پین ہے, ایک جیل پین ہے انک والا, تو اس سے آپ لکھیں گے پانی پڑے گا تو وہ بہے گا, بہے گا وہ, لیکن بول پین سے لکھیں گے تو وہ نہیں. تو پہلے جو لکھا جاتا تھا وہ اسی طرح کی روشنائی سے لکھا جاتا تھا. تو ان لوگوں نے کیا کیا, اسے اٹھایا کتابوں کو اور دریا کے اندر سب پھینک دیے. تو کتنی کتابیں تھیں کہ وہ دریا میں ڈالنے کے بعد دریا کا پانی چینج ہو گیا. کس قدر کتابیں تھیں کہ اس کا پانی چینج ہو گیا. انسان کے اندر تو خون بہت ہے, یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ اتنے سارے انسانوں کو اگر ان لوگوں نے تلوار سے قتل کیے تو ان کے خون سے پانی کا رنگ چینج ہو سکتا ہے, سرخ ہو سکتا ہے, یہ سمجھ میں آتا ہے.
लेकिन कितनी किताबें थी उनके पास कि उस सुर्खी को काले में बदल दिया, काला हो गया। तो ये सूरत हाल जो लोगों के सामने पेश आई, इस सूरत हाल में वो इंसान थोड़ी देर के लिए सोच सकता है कि कल तक हम क्या सोचते थे और आज हमारे साथ क्या हो गया। हमारे ही घर के अंदर हमको दाखिल होने की इजाजत नहीं मिल रही है, अपना बनाया हुआ है और हम जिंदा भी हैं और उसमें जाना चाहते हैं लेकिन मुमकिन नहीं है उसमें दाखिल होना, दूसरे लोगों का कब्जा हो गया है, अपने हाथ से सब चीजें तैयार की हुई सब, ये है ये यजूल अनक, दुनिया का सामान आपसे आपसे हट जाएगा। जाला यजूलों के माने होते हैं जायल हो जाना, दूर हो जाना, मिट जाना, चले जाना, खत्म हो जाना, क्यों सामान आपसे दूर हो गया। वइम्मा अन तज़ूल अन्हु, या आप उससे जायल हो जाए, वो सामान तो है, वो सामान बाकी है पर आप नहीं हैं, ऐसा नहीं होता कि बहुत कुछ हमने तैयार किया और जब वक्त आया कि उसमें उससे हम कुछ फायदा उठाए तो उससे पहले हम निकल लिए, ऐसा नहीं होता। फिरौन को देख लीजिए, रब्बे करीम ने कहा कम तरकु मिन जन्नाति व उयून, जन्नात उयून बागात नहरें व ज़रूअ खेतियाँ व मकाम करीम व नअमत इनकान व फीहा फाकिहीन, ये सब चीज़ें इंसान के अपने हाथ के ज़रिए से जो वजूद में आती हैं उसकी निगरानी में वो सब चीज़ें उसके लिए तैयार की जाती हैं, तो वो तो मौजूद हैं पर आप कहाँ गए, दरिया में वहाँ डूब गए, फिर ये किसके लिए हैं, दूसरों के लिए हैं। ये है दरअसल दिलों के अंदर नरमी पैदा करने वाले पॉइंट्स, दिलों के अंदर रिक्कत और रहमत पैदा करने के, कि जिस चीज पर इंसान की तवज्जो है उसको बका नहीं है, उसको जवाल है, उसको भी जवाल है और इसको भी जवाल है, इन दोनों को जवाल है, कभी वो पहले जायल होता कभी हम पहले जायल होते, दोनों में से कोई ना कोई पहले जायल होता, पर जायल दोनों को होना है, पर बका अगर है तो उस घर को है कि अगर कोई शख्स दुनिया में उस रब की रजा के लिए अगर कोई घर बना देता है तो उसका घर बन गया, वो टूट सकता फिर, लहु मिसल लहु फिल जन्ना यब तगी भी वजह अल्लाह। तो अगर दुनिया के अंदर किसी शख्स ने रब की रजा के खातिर नमाज पढ़ने के इरादे से घर बना दिया तो क्या उसके घर पर कोई आँच आ सकती है, इसी का तज़किरा है उमा इंदल्लाही बाक, जो रब के हवाले से हमने काम कर दिया उसमें बका है। एक शख्स है 24 घंटे के अंदर एक काम का एहतमाम किया और वो है दो रकात चार रकात, दो रकात चार रकात, दो रकात चार रकात, यहां तक कि 12 की तादाद पूरा कर लिया, कितनी तादाद 12 की रकात पूरी कर लिया, तो रब्बे करीम उसके लिए क्या बनाएगा, जन्नत में एक घर बनाएगा, अजीमुशान है कि नहीं। लेकिन घर बनाने के बाद हर इंसान की ख्वाहिश रहती है कि वहां आगे पीछे दरख्त हों और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हों, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर गोरिसत लहु नखलतुन फिल जन्नत। तो घर तो बन गया लेकिन
घर के सामने, घर के साइड में, घर के पीछे, वो मंजर कितना खूबसूरत रहेगा उस घर का जहाँ पे इस तरह के जगह जगह दरख्त लगे हों। तो ये बका वाली चीज़ें हैं जो जिस पर इंसान कम ध्यान देता है, इस तस्वूर के साथ कामों को इंसान अंजाम दे। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ला आयशा इल्ला आयशुल आखिरा, ला आयशा, वहाँ वहाँ किसी चीज़ को जवाल है ही नहीं है, जो आपने कर दिया कर दिया, जो आपने वहाँ के लिए बना लिया बना लिया, उसके लिए कुछ भी फना नहीं है बल्कि बका है। रब्बे करीम हमारी हालत को जानता है और कुरान में उसको जिक्र को भी कर दिया, फरमाया बल तुसिरून अल हयात दुनिया, हमारी हालत को जान कर क्यों वो वाजे कर रहा है, बल तुसिरून अल हयात दुनिया, ये जायल होने वाली चीज़ को तुम तरजीह दे रहे हो, यानी इसके हैसियत को बढ़ा रहे हो। ईसार किसको कहते हैं? तुसिरून कहा है ना, तुसिरून बल तुसिरून तुसिरून, कोई मिसाल दें, कोई मिसाल दें जिससे समझ में आ सके। एक आदमी खाना है, हाँ, खुद ना खाए खाना उतना ही है, खुद ना खाए वो खाना किसी और को दे दे खाने के लिए, इसको कहते हैं ईसार, दूसरे को अपने ऊपर तरजीह दे देना, दूसरे को अपने ऊपर तरजीह दे देना। व असरतिन अलैना, व असरतिन अलैना, किताबुल उमरा फी सही मुस्लिम अल उमरा, किताबुल इमारा फी सही मुस्लिम, व असरतिन अलैना, क्या मतलब वो असरतिन अलैना, नहीं समझा? एक लंबी हदीस का एक टुकड़ा है जो मैंने जिक्र किया है कि ऐसे उमरा, ऐसे गवर्नर, ऐसे हुक्काम आएंगे मुसलमानों के बीच में, मुसलमान उमरा और हुक्काम, कि वो लोग हमारा हक बनता है हमें देने के बजाय वो खुद ले ले रहे हैं, या अपने किसी करीबी को हक दे दे रहे हैं, अपने किसी जानने वाले को दे दे रहे हैं और हमें महरूम कर देते हैं। पर हक किसका है? हमारा हक है। ऐसे उमरा आएंगे, ऐसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। तो जब ऐसे उमरा आएंगे तो तुम्हारा काम क्या होगा? जब वो ये काम करेंगे तुम्हारे बीच में तो तुम्हें क्या करना होगा? ये उनका काम है, पर तुम्हारा काम क्या होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अस्समउ व अत्ताअ, सब्र में कई शक्लें होती हैं, कि आदमी मजबूरन मान तो लिया लेकिन दिल कबूल नहीं कर रहा है, मान लिया, आप कह रहे हो तो मैं मान लेता हूं लेकिन दिल कबूल नहीं कर रहा है। यहां कबूलियत का ऐसा दर्जा हमारे अंदर आना चाहिए कि उनकी बातों को अच्छे से सुनना भी है और कही हुई बातों पर अमल करना भी है, असम वत्ता के साथ सब्र करना है, असम वत्ता, और ये बगैर अंदर दिल के अंदर माने बगैर ये मुमकिन नहीं है। दिल के अंदर जिन लोगों ने इसको कबूल नहीं किया है वो मौके की ताड़ में रहते हैं, तलाश में रहते हैं और झट से इनके खिलाफ जमीन हमवार कर देते हैं, झट से जमीन हमवार कर देते हैं, हमेशा मौके की ताक में रहेंगे। जब भी उन्हें कोई चांस कोई मौका आता है तो ऐसे उमरा और ऐसे हुक्काम के खिलाफ वो जमीन हमवार करने, गुफ्तगू करने, ऐसे लोगों को खड़ा करने और कुछ ना कुछ माहौल बनाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि असम व ताआ का जज्बा नहीं आया,
सब्र यानी बर्दाश्त किया मजबूरन, मरते क्या ना करते, पर सम औतात नहीं आया। लेकिन जब तक सम औतात नहीं आएगा इस असराह पर, ये असरा जिसका जिक्र हुआ, इस तरजीही बुनियादों पर माल और दौलत और दीगर हकूक में जुल्म और ज्यादती के रवैये पर अगर सब्र के साथ सम और तात नहीं आया, तो हम जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इताअत की बात कही है, हम उनमें से नहीं होंगे। और असरा ही नहीं, नबी सल्लम ने कहा व इन जरा बजहरक व अखद मालक, व इन जरा बजहरक व अखद मालक, गरचे नाहक वो तुम्हें पीटे और नाहक तुम्हारे माल को हड़प कर ले, कोई हक नहीं बनता, सीना तान के खड़े मत हो, हम हक पर हैं ना, हम नहीं डरते, ऐसा नहीं करना है कि भाई हम हक पर हैं, माल हमारा है, बिला वजह हमारे ऊपर ज्यादती हो रही है, हम बोलेंगे, हम लिखेंगे मीडिया में, हम दुनिया वालों में पेश करेंगे कि ये सब ज्यादती हो रही है हमारे खिलाफ, बोलते हैं ना ऐसा, ऐसा लोग बोलते हैं कि नहीं, नहीं बोलते हैं, कर सकते हैं ऐसा, कुछ भी नहीं करने की इजाजत है, कुछ भी करने की इजाजत नहीं है। आज भी बहुत सारी जुल्म की शक्लें, मैंने एक मोटी मोटी कहा, जुल्म की कई तरह की शक्लें लोगों के ऊपर आ रही हैं, आ सकती हैं, पर हुक्म क्या है, सब्र समतात के साथ सब्र करना है, समतात के साथ, इंशराहे सदर के साथ, कि कहीं भी हमारे रास्ते में समतात का कोई भी बाब ऐसा ना रहे कि हम पीछे रह जाएं। तो दुनियावी जिंदगी के हवाले से इंसानों की यही हालत है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इस हालत की निकाब कुशाई खुद ही कर रहा है कि तुम दुनियावी जिंदगी को तरजीह दे रहे हो। तो दुनिया को तरजीह दे रहे हो तो किस चीज को पीछे कर रहे हो, आखिरत की जिंदगी को। वो तो उसे रोना कह करके आखिरत की जिंदगी उसके अंदर शामिल हो गई, यानी वो आमाल, वो अकवाल, वो अकायद, वो अखलाक, वो मुआमलात जिससे हमारे आखिरत की जिंदगी बेहतर और अच्छी हो सकती है, हम उन चीजों पर फोकस नहीं कर रहे हैं। यह है माना इसका, यह है इसका माना, क्या हम अपनी अमली जिंदगी को, हम अपनी कौली जिंदगी को, हम अपनी अकदी जिंदगी को दुनिया के बनाने पर ज्यादा और आखिरत के बनाने पर कम फोकस करते हैं। यह है इस आयत करीमा का मफहूम। फिर रब करीम ने इस सौदे के अंदर हमारे घाटे का जिक्र करते हुए फरमाता है वल आखिरतु खैरुन व अबका, वल आखिरतु खैरुन व अबका, कि तुमने इस सौदे के अंदर जो तरीका इख्तियार किया हुआ है इस पर नजर सानी की जरूरत है, जिसको पीछे किए हैं वो आगे होने का हकदार है, वो अफजल है, वो बेहतर है, खैर है, उसके अंदर खैर गालिब है, यानी नेमतों के एतबार से अगर तुम दुनिया की नेमतों को पसंद कर रहे हो और उसे इख्तियार करने के लिए अपना जोर सर्फ कर रहे हो और अपनी कुव्वतें लगा रहे हैं और अपनी मेहनतें सर्फ कर रहे हैं इन नेमतों को पाने के लिए जो हमारे इर्द गिर्द हैं, तो ये तुम्हारी भूल है, इससे बढ़कर के नेमतें हैं जो रब तुम्हें देना चाहता है। ये है खैर कमाना। खैर कमाना क्या है कि जिन नेमतों को हासिल करने के लिए आपका ये तसर्रुफ है, आपका ये सिस्टम और तरीका है, इन नेमतों को हासिल कर लेने के लिए, पा लेने के लिए, हालांकि मुबाह है, जायज़ हैं, हम हासिल कर सकते हैं, लेकिन
خیریت اور افضلیت کا معاملہ اگر آپ کے ذہن میں رہے تو ان نعمتوں سے کہیں بڑھ کر کے وہ نعمتیں ہیں جو رب کریم آپ کو دینا چاہتا ہے. ایسے ہی تو معنی اس کا ہے خیرون کا, وہ اچھے ہیں. کیا چیزیں اچھی ہیں آخرت میں, کیا چیزیں اچھی ہیں؟ نعمتیں ہی تو, نعمتیں ہی تو اللہ رب العالمین دے گا آخرت کے اندر. وہاں کی زندگی کے اندر طرح طرح کی نعمتیں, انسان کی چاہت کے اعتبار سے نعمتیں ہی تو ہوں گی, اور آگے ان نعمتوں کا تذکرہ بھی آئے گا. جیسا کہ کل کے درس میں نے ذکر کیا, یہ چھوٹی سی جگہ جو جنت کے اندر انسان کو ملے گی وہ پوری دنیا کی تمام چیزوں کی اکٹھا کر لینے کے باوجود خیر من الدنیا و ما فیہا اس سے افضل ہے, اس سے بہتر ہے. مسلمان کو اس پر یقین آتا ہے, ایسا نہیں کہ اسے یقین نہیں ہے. ایمان جس درجہ اس کا موجود ہے اسی درجہ یقین رب کریم کے اس وعدے پر ہے. لیکن اگر اس کے ایمان کے اندر ضعف اور کمزوری ہے تو یقین بھی اسی درجہ کم ہو جاتا ہے, گرچہ زبان سے کہے نہیں مجھے پورا یقین ہے, گرچہ زبان سے کہے مجھے پورا یقین ہے, لیکن ایمان کے درجے کے اعتبار سے یقین کا درجہ بھی گھٹ جاتا ہے. یقین کیسے بڑھے گا؟ ایمان کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ. اور ایمان کیسے بڑھے گا؟ یزید بالطاعۃ وینقص بالمعصیہ, کہ اطاعت کے کام جب انسان کی زندگی میں آئیں گے تو اس سے ایمان بڑھے گا. یعنی ہم نمازیں پڑھتے ہیں تو اس سے ایمان بڑھتا ہے, تلاوت قرآن کرتے ہیں تو اس سے ایمان بڑھتا ہے, اور ہم اس کلاس میں بیٹھے ہوئے کچھ سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس سے ایمان بڑھتا ہے. یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الایمان بضع وسبعون شعبہ, اعلاها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماطۃ الاذى عن الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان. 70 سے زائد ایمان کی شاخیں ہیں, 70 سے زائد ایمان کی شاخیں ہیں. جب جب یہ شاخیں ہماری زندگی میں آتی ہیں تو ہمارا ایمان, بھائی پانچ چیز اگر ہمارے جیب میں ہے تو پانچ ہی تو رہے گا, 50 اگر نہیں ہے تو گھٹ گیا, اور 5 کو ہم نے جب بڑھانا شروع کر دیا تو جیسے جیسے ایک ایک چیزیں اس کے اندر آتی جائیں گی, 6 ہوگا, 7 ہوگا, 8 ہوگا, 9 ہوگا, 10 ہوگا, یہ بڑھتا جائے گا. لیکن اسی کے اپوزٹ میں ایمان سے ہٹ کر کے جو چیزیں ہیں وہ جب ہماری زندگی کے اندر آتی ہیں تو پھر وہی ایمان گھٹتا ہے, پھر وہی ایمان اپنے شاخوں کے ساتھ ساتھ کمزوری کی طرف چلا جاتا ہے. ایمان بڑھانے والی چیزیں اور ایمان کو گھٹانے والی چیزیں, جس درجہ ہماری زندگی کے اندر آئیں گی اسی درجہ ہمارا یقین بڑھے یا گھٹے گا. تو زندگی میں صرف دو چیزیں ہیں, یا تو ایمان ہے اور یا دوسرا کفر ہے. بارک اللہ فیک. کون بولے؟ یا تو ایمان ہے یا کفر ہے, تیسری کوئی چیز نہیں ہے, تیسری کچھ نہیں ہے, نہیں ہے. کیا بات, نفاق کو کہاں لے جائیں گے, بدعت کو کہاں لے جائیں گے,
और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटे बड़े गुनाह, अगर हम चीज़ों को तकसीम करना चाहें तो क्या इसके दो के अलावा किसी तीसरी को इसमें दाखिल कर सकते हैं या नहीं? हैं, बताइए कैसे? बिदात को तो या तो ईमान होगा या कुफर होगा या बिदात होगी। और कुछ बढ़ाइए। शिर्क, ईमान होगा, कुफर होगा, शिर्क होगा, बिदात होंगे, और क्या होगा? निफाक होगा। और दो ही हैं, क्या बात। जो कुछ भी है वो सिर्फ दो ही हैं, तीसरा कुछ भी नहीं है। फमन शाह अफली उमिन उमन शाह बोलिए फलियर। तीसरी क्या है? निफाक में असल क्या है? निफाक में असल क्या है? इजहारुल ईमान व इख्फा अल कुफ्र। ईमान को जुबान से जाहिर करता है और दिल में, तो ईमान और कुफरी तो हुआ उसके पास भी है। निफाक के अंदर भाई जुबान का एतबार करेंगे तो ईमान है, दिल का एतबार करेंगे तो कुफर है। हाँ, अब आप लोग बताइए बिदात को कैसे ले जाए, कहाँ ले जाए? बिदात को कहाँ ले जाएंगे? कुफर की एक शक्ल है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा فَإِنِّي رَأَيْتُكُنَّ أَكْثَرَ أَهْلِ النَّارِ, क्या कहा? आ जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा فَإِنِّي رَأَيْتُكُنَّ أَكْثَرَ أَهْلِ النَّارِ, मैंने तुम्हारी अक्सरियत को जहन्नम में देखा है। वजह क्या बताया आपने? बाज रिवायतों में है यकफुरना। तो पूछा गया अयकफुरना बिल्ला, पूछा गया अयकफुरना बिल्ला, पता चला कि कुफ्र बिल्ला भी है और कुफ्र बगैरिल्लाह भी है। अयकफुरना बिल्ला قال لا يكفرنا العشير يا تكفرنا العشير, अशीर के माने शोहर, शोहर की नाफरमानी करती हैं। उसको किस चीज़ से ताबीर किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? कुफ्र से। उसको किस चीज़ से ताबीर किया? इसीलिए अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा उन तीन आयात की को जो फौलाई का हमल काफिरून, फौलाई का हमल फासिकून, फौलाई का हमल ज़ालिमून, वो फरमाते हैं कुफ्रुन दून कुफ्र। क्या कहते हैं? कुफ्रुन दून कुफ्र, यानी सारा कुफ्र वो नहीं है जो दायरे इस्लाम से खारिज कर दे, कुछ छोटे कुफ्र भी हैं, छोटे छोटे कुफ्र, कुछ बड़े बड़े कुफ्र, कुछ छोटे छोटे ईमान, कुछ बड़े बड़े ईमान, नहीं है? छोटे छोटे ईमान है कि नहीं? ईमान घटता पड़ता है। नहीं नहीं, मैं दूसरी बात कह रहा हूँ, छोटे छोटे ईमान, बड़े बड़े ईमान, दोनों तरह के हैं कि नहीं? अभी रिवायत मैंने पढ़ी थी, आला है उसमें है कि नहीं है? तो आला का मतलब छोटा ईमान और अदना का मतलब बड़ा ईमान,
तो ईमान भी छोटा बड़ा है, ईमान भी छोटा बड़ा। नमाज पढ़ना ये ईमान है कि नहीं है? छोटा ईमान है। कुछ ईमान छोटे छोटे भी हैं। कोई शख्स जा रहा है, उसे आपने रास्ता दिखा दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मिसाल दिया कि रास्ते से कोई तकलीफ वाली चीज को आपने हटा दिया, छोटा ईमान, छोटे दर्जे का ईमान। और हर मैदान के अंदर छोटी बड़ी चीजें पाई जाती हैं, हर मैदान के अंदर छोटी चीजें बड़ी चीजें दोनों चीजें पाई जाती हैं। कुफ्र और ईमान के बाब में भी छोटी चीजें बड़ी चीजें पाई जाती हैं। सारी चीजें एक दर्जे में नहीं है, सारी चीजें एक दर्जे में नहीं है। कलमे शहादत ये सबसे बुनियादी और सबसे अहम तरीन ईमान का हिस्सा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना आलाहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आलाहा, क्या उससे भी कोई बड़ी चीज है? नहीं है। गोया कि ये वो चीज है कि जिसको पाने के बाद इंसान दायरे कुफ्र से निकल करके दायरे इस्लाम में आ जाता है। ये सबसे बड़ा है। तो बड़ा है यानी इसके दर्जात हैं। यही चीज जब कुछ लोगों के समझ में नहीं आई तो उन्होंने हर छोटे बड़े गुनाह जो लोगों हर बड़े गुनाह जो लोगों की जिंदगी में आते थे उसकी बुनियाद पर उनका कान पकड़ पकड़ करके और उनको खारिज इस्लाम कर देते थे। तो उनको खवारिज और मुतज़िला कहा गया। खवारिज और मुतज़िला, खवारिज का कहना था ये जो बड़े ईमान और जो बड़े बड़े गुनाह जो कर रहे हैं उन कामों के करना करने वाला शख्स दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है और खालिदन मुखल्लदन फिन्नार हो जाता है, दुनिया में खारिज आखिरत में दाखिल। यहाँ ईमान से खारिज हुआ, वहाँ जहन्नम में दाखिल हुआ हमेशा हमेशा के लिए। अहले सुन्ना ने क्या कहा? अहले सुन्ना ने क्या कहा? अहले सुन्ना ने कहा कि अगर कबीरा गुनाह किसी से सरजद होता है तो कुफ्रुन दून कुफ्र, दायरे इस्लाम से नहीं खारिज हो, उसके जैसा ईमान उसका मुतासिर हो गया, उसने ईमान का उस कदर हिस्सा घटा दिया जिस दर्जे का गुनाह इसने किया, ईमान का उस दर्जा हिस्सा गायब हो गया। लेकिन असले ईमान बरकरार है, असले ईमान, असले ईमान पर हमला नहीं हुआ, तो असले ईमान अलग है और उस असले ईमान के कुछ शाखें हैं, तने हैं, पत्ते हैं, फल और फूल हैं, सारी चीजें हैं उसकी, तो ये सब अलग अलग चीजें हैं। तो अगर मुतासिर होती है कोई चीज तो उसके बदले में ईमान का उसी कदर हिस्सा घट जाता है, कम हो जाता है। छोटे छोटे गुनाह अगर आते हैं तो फूल पत्ते झड़ जाते हैं, और अगर बड़े गुनाह आते हैं तो शाखें लटक जाती हैं। यहां तक कि अगर इंसान ने जड़ खोद दिया तो दरख्त रहेगा जड़ खोदने के बाद, फिर वो गायब हो जाता है। इसीलिए आप उन रिवायतों को देखें जिन रिवायतों के अंदर ये बात कही गई है वला यज़नी ज़ानी हीन यज़नी वहुवा मुमिन, वला यशरबु शारिब हीन यशरबुहा वहुवा मुमिन,
चोर के बारे में भी है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि एक शख्स गुनाह का ये अमल करता है, चोरी का अमल हो, शराब पीने का अमल हो, जिना का अमल हो, इस तरह के कुछ अमाल का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तज़किरा किया, ये बड़े गुनाह वाले हैं ना अमल। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो मोमिन होता ही नहीं है, वो शख्स तो जो मोमिन नहीं रहेगा वो क्या होगा? गया काम से, वो थोड़ी देर के लिए क्या ऐसे ही ईमान रहता है कि आप आराम से अपना काम कीजिए, मैं भी बाद में आता हूँ? हाँ, ईमान ऐसे ही है कि अगर कोई बुराई करना चाहता है तो कहता मैं तब तक के लिए आपसे दूर हो जाता हूँ, आप फारिग हो जाइए फिर बताइए मैं आता हूँ, ऐसा है? ऐसा नहीं है, इस तरह नहीं है। अभी जो चीज़ मैंने जिक्र किया है उसी की रोशनी में इसको समझ सकते हैं। उस वक्त तो मोमिन नहीं रहेगा, अगर उसका इंतकाल होगा तो बगैर ईमान के जहन्नम में हमेशा हमेशा के लिए जाएगा। ईमान की नफी कर दी गई, असल ईमान तो उसके दिल के अंदर रहेगा लेकिन उस वक्त उसकी कैफियत जो होगी। पर यहाँ कह दिया गया है कि वो मोमिन नहीं रहेगा, तो जब मोमिन नहीं रहेगा तो एक ही चीज है, बताइए। देखिए, अभी कुछ देर पहले मैंने जिक्र किया कि ईमान की कुछ बुनियादें हैं। असले ईमान तब जाएगा जब असले कुफ्र उसकी जिंदगी में आएगी, और ईमान की शाखें तब जाएंगी जब कुफ्र की शाखें उसकी जिंदगी में आएंगी। इसको जरा अच्छे से समझिए, जब ईमान की बुनियाद इंसान के पास है तो तब जाएगी जब कुफ्र की बुनियाद उसकी जिंदगी में आएगी, बुनियाद बुनियाद के साथ, शाख शाख के साथ। और जब कुफ्र की शाखें आएंगी तो ईमान की शाखें चली जाएंगी उसी दर्जा। भाई इंसाफ की बात कीजिए ना, अदल की बात कीजिए। वो काम कर रहा है शाख वाला और आप उड़ा रहे हैं उसका बुनियाद और जड़ वाला, तो ये तो नाइंसाफी की बात हो गई। उसने शाख वाला काम किया ना गड़बड़, और हमने उड़ाया क्या, उसकी बुनियाद को ख़त्म कर दिया, तो ये तो माकूल बात नहीं है। हाँ, अगर अल्लाह और उसके रसूल को गाली दे रहा है, इस दीन को नापसंद कर रहा है, ये बुनियाद वाली बात हुई। अब ये उसकी ईमान की जड़ों को खोखला कर देगी, वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। तो कुछ ऐसे काम, कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसे अकीदे हैं जो इंसान की ईमान की जड़ों को खोखला कर देती हैं, उसको ख़त्म कर देती हैं। और उसके अलावा कुछ कबीरा गुनाह हैं, कुछ कबीरा गुनाह हैं, और ये कबीरा गुनाह कुफ्र की शाखें हैं, जो ये जड़ें, जिसकी कुफ्र की जड़ें, जिसका अभी जिक्र किया गया नवाकिदे इस्लाम, जिसको आप लोग कई बार पढ़ चुके होंगे, कुफ्र की जो शाखें हैं जब वो इंसान की ज़िंदगी में आएंगी तो ईमान की शाखें उसी के साथ साथ चली जाएंगी। तो अब पहले बुनियाद रखिए असली ईमान की, पहले बुनियाद किसकी रखेंगे? पहले बुनियाद रखिए असली ईमान की। अरे ये तो
ये जड़ है। अब आप लोगों में से अगर कोई रस्साम होंगे तो दरख्त पूरा भी बना सकते हैं, उससे समझ में आएगा कि असल से क्या मुराद है। दरख्त ऐसे ही तो बनाते हैं, अब उसके बाद तना निकलता है और फिर उसके बाद इधर उधर शाखें निकलती हैं। मुझे उसे नहीं आता, आप कुछ भी ऐसे कर लीजिए ऐसे। ये जड़ है, असली ईमान है, असली ईमान। और एक है कमालुल ईमान अल वाजिब, कमालुल ईमान अल वाजिब। वो जड़ नहीं है लेकिन जड़ को मजबूत रखने वाला एक वाजिबी चीज है जो उसके साथ रहना चाहिए। कमालुल ईमान अल वाजिब। और एक और चीज है उसके नीचे, कमालुल ईमान अल मुस्तहब, कमालुल ईमान अल मुस्तहब। अब इसी के साथ साथ कुफर की भी जड़ें हैं और जैसे एक तरफ ईमान की जड़ें हैं कुफर की भी जड़ें हैं यरहमकल्लाह, और जैसे ईमान की शाखें निकली हुई हैं तो कुछ मजबूत किस्म की शाखें हैं और कुछ पत्ते टाइप के हैं। मुस्तहब कि अगर आप उनका एहतिमाम करते हैं तो मुकम्मल दरख्त की जो शक्ल है एकदम बेहतरीन दरख्त आपके सामने होगा, लेकिन अगर सुन्नतों का एहतिमाम नहीं कर पाते, जो भी मसनून चीज़ें हैं उसका एहतिमाम नहीं कर पाते, तो ये मुज़य्यन करने वाले दरख्त को मुज़य्यन संवारने वाली चीज़ें जो हैं, दरख्त को संवारने वाली जो चीज़ें हैं फूल पत्ते और उसके अंदर फलें जो चीज़ें होती हैं दरख्त को बेहतर बनाने वाली, उससे वो खाली रहेगा। पतझड़ का जब मौसम आता है तो देखिए दरख्त की क्या कैफियत बनती है, दरख्त पूरा खड़ा रहता है, उसकी छोटी छोटी शाखें भी खड़ी रहती हैं लेकिन बिल्कुल नंगा रहता है वो उसके जिस्म पर कुछ भी नहीं रहता, तो देखने में खूबसूरत नहीं लगती है। सुनन और मुस्तहबात ये कमालुल ईमानिल मुस्तहब है, और फराइद और वाजिबात ये कमालुल ईमानिल वाजिब है, और इसी में जो मुहर्रमात हैं इस्लाम में उनसे बचना भी कमालुल ईमानिल वाजिब है। तो जो हदीस अभी मैंने पेश किया था, ला यज़नी ज़ानी हीना यज़नी वहुवा मोमिन, उससे कमालुल ईमानिल वाजिब मुतासिर होता है। नफी हो गई है, ईमान की नफी हो गई है, लेकिन ये ईमान नहीं, ये ईमान की नफी हुई है, इस ईमान की नफी नहीं हुई है, इसकी नफी हो रही है कि जिसमें छोटी छोटी शाखें सब लगी हुई हैं वो जड़ ही टूट के गिर गया, ये टूट के गिर गया, तो साथ में जितने भी फूल पत्ते उसके साथ लगे रहेंगे वो सब धड़ाम से गिर जाएंगे, लेकिन दरख्त खड़ा है, दरख्त खड़ा है जड़, क्योंकि जड़ मौजूद है उसके, जड़ और तने मौजूद हैं। तो कमालुल ईमान अल वाजिब का मतलब हुआ नमाज नहीं पढ़ता, रोजे नहीं रख रहा है, ये फराइज़ इस्लाम है। ऐसे ही मुहर्रमात में से जिन चीज़ों को अल्लाह ने हराम किया हुआ है उनका वो इर्तिकाब कर रहा है, तो कमालुल ईमान अल वाजिब उसका मुतासिर हो रहा है, मुतासिर हो रहा है यानी उसकी नफी हो रही है कि वो मोमिन नहीं है। मोमिन नहीं है का माना ये नहीं कि ये वाला ख़त्म हो गया, ये ख़त्म हो रहा है, और इसमें भी कहा जा रहा है मोमिन नहीं है। قالت الاعراب امننا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا
ऐसा नहीं है कि इंसान के अंदर जिस चीज़ की नफी की जा रही है सारे एक ही दर्जे के हैं, सब अलग अलग दर्जे की चीज़ें हैं। तो किसको कहाँ नफी की गई है, किस चीज़ की नफी की गई है, अगर उसको वहाँ सेट नहीं करेंगे तो इंसाफ के खिलाफ होगा, गड़बड़ी हो जा रही है। और फिर जब ईमान की हम तारीफ करते हैं तो उसके अंदर वो अमल को लेके आते हैं, तो सिर्फ क्या ईमान जुबान से इकरार कैसे तारीफ पढ़ाई गई कि ईमान जो है वल्कार और निसान मुस्लिम वहाँ पर जवारे में, तो ईमान के अंदर अमल जवारे कैसे हम शामिल करेंगे, इसकी जरा थोड़ी वजात करते कि नमाज का तारिक दायमी जहन्नमी है या नहीं, इसमें थोड़ा अगर दर्स के आखिर में इसको रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा ताकि दर्स मुतासिर ना हो। और ये एक इख्तलाफी मसला है, कह रहा हूँ एक इख्तलाफी मसला है, इसमें दोनों तरह की बातें कही गई हैं, दलाइल की रोशनी में जो चीज़ ज़्यादा करीब नज़र आए उसको कबूल करने में कोई हर्ज नहीं है। यहाँ जो मैं समझाना चाह रहा था वो सिर्फ ये समझाना चाह रहा था कि नफी की जा रही है तो नफ़ी की जा रही है तो इससे हम ये ना समझें कि उसके वजूद की नफ़ी की जा रही है, वजूद उसका बाकी है लेकिन वजूद के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उसकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई हैं उसकी नफ़ी की जा रही है। इंसान के जिस्म में देख लें, एक उसकी रूह है और उसके हाथ हैं, उसके पैर हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। हाथ अगर किसी का काट दिया जाए तो बहुत अहम तरीन चीज़ उसकी ज़िंदगी से चली गई, नफी कर सकते हैं। आँख किसी की निकाल दी जाए तो बहुत बुनियादी और अहम तरीन चीज़ उसकी ज़िंदगी से ख़त्म हो गई, लेकिन वजूद अगर उसका बरकरार है, हयात और रूह उसकी अगर बरकरार है तो उसे एक इंसान कहेंगे, उसको क्या कहेंगे कि वो एक इंसान है, गरचे उसके आज़ा और जवारे की बहुत सारी चीज़ें कट चुकी हैं या जा चुकी हैं या काम नहीं कर रही हैं, सिर्फ सांस आ जा रही है, तो वो शख्स एक इंसान है, वो अच्छे आमाल कर सकता है और अब भी अगर वो पलट करके अपनी गई हुई चीज़ों को वापस लाना चाहे तो वापस ला सकता है, क्योंकि असल मौजूद है उसके पास। असल और असलुल उसूल जो बुनियाद है उसके पास मैसर है। तो यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बल्कि कुरान मजीद ने वल खैर वल आखिरत व खैरु व अबका कह करके नेमतों का तज़किरा किया है कि इंसान इन नेमतों को सामने पाता है और सामने पाने के बाद इन्हीं पर फोकस करता है। हालांकि अगर जो नेमतें नज़र नहीं आ रही हैं सिर्फ उनकी जानकारी दी जा रही है, अगर उसके अंदर यकीन है तो उसकी तरफ मायल हो जाएगा, लेकिन यकीन की कमी है तो दुनिया की तरफ मायल होगा ला मुहाला। तो ये कमालुल ईमानिल मुस्तहब, कमालुल ईमानिल वाजिब, इन दोनों पर अगर कोई शख्स फोकस करता है तो उसका यकीन ऑटोमेटिक बढ़ेगा, और यकीन जिस दर्जा बढ़ता जाएगा वो दुनिया से बेरगबती और आखिरत की नेमतों पर उसका यकीन बढ़ता जाएगा। एक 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 सहाबी हैं, वो कहते हैं मन आरफ़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल अहब्बहु, जो शख्स अपने रब को पहचान ले वो उससे मोहब्बत करने लगेगा। मन आरफ़ अल्लाह अहब्बहु, वो उससे मोहब्बत करने लगेगा। वमन अबसर दुनिया
और जो दुनिया को पहचान ले हब बहु ओमन अब सर दुनिया, और जो दुनिया को समझ ले तो उसके आगे खुला है, उसके आगे जो चाहे ऐड कर दे जोड़ दे। जहिद फी है ओमन अब सर दुनिया जहिद फी है, जहिद फी है यानी उसकी तरफ से उसकी तवज्जो हट जाएगी, फोकस नहीं कर पाएगा, फोकस उसको फिर नहीं करेगा। यानी उतनी चीजें वो लेने की कोशिश करेगा जिससे अपनी जिंदगी को कायम रख सके, जिंदगी को लेकर के चल सके, और वो चीजें जो उससे गाफिल करने वाली हैं, उसकी नज़र को हटाने वाली हैं, तो उससे वो बेरगबती इख्तियार करने की कोशिश करेगा। जहिद फीहा, तो ये इंसान की मारिफत पर है कि किस दर्जे की मारिफत उसे दुनिया की है और किस दर्जे की मारिफत आखिरत की है, उसके मारिफत पर उसका ये अमल मुरतब होगा। सही माने में अगर मारिफत है आखिरत की तो आखिरत से मोहब्बत करेगा, सही माने में मारिफत अगर दुनिया की है तो दुनिया से मोहब्बत नहीं, दुनिया से बेरगबत होगा। ये फर्क है दोनों में। रब की मारफत हो जाए, आखिरत की मारफत हो जाए, सोमो सलात की सही मारफत हो जाए, कुरान की सही मारफत हो जाए, तो मोहब्बत उसके दिलों के अंदर बैठेगी। सच्ची मारफत हो जाए, सच्ची जानकारी हो जाए, जितना वो मारफत बढ़ाता जाएगा इन सब चीज़ों के हवाले से, उसकी कुर्बत बढ़ती चली जाएगी, नज़दीकी उसकी बढ़ती चली जाएगी, और जितना दुनिया की हकीकत के हवाले से वो अपनी मारिफत बढ़ाएगा और तजर्बात के ज़रिए से उसको समझने की कोशिश करेगा, तो कहाँ पहुँचेगा? वो दुनिया से बेरगबत वाले मकाम तक पहुँचेगा, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौकानत दुनिया तुसावी इंद अल्लाह जनाह बऊदा मा सका मिन्हा काफिरन, कि अगर इसकी हैसियत, दुनियावी जिंदगी की हैसियत रब के यहाँ कुछ भी होती, कुछ भी यानी मक्खी के पर के बराबर, ऐसा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इसके पर के बराबर भी उसकी हैसियत हो कि मक्खी मच्छर तकरीबन दोनों का पर मिलता जुलता है, बहुत के माने मक्खी 15 मिनट के बाद इंशाअल्लाह वक्फा आपको मिलेगा, खुशखबरी है। अभी एक मैंने मिसाल दिया था जन्नत में घर बनाने वाला, और घर बन जाए तो उसके अंदर दरख्त लगाने वाला है, कोई कौन नहीं चाहता है कि साफ सुथरा घर भी रहे और घर के बाहर भी माहौल ऐसा रहे कि कभी बाहर कुर्सी लगा के बैठे, गांव तकिए लगा कर कभी अंदर बैठे, दिल उसका बाग बाग हो जाए। ये सब कमालुल ईमानिल मुस्तहब ही की शक्लें हैं। असल में उसमें ज़्यादा इसलिए नहीं जा रहे हैं, उसको सिर्फ जोड़ रहे हैं इसके साथ में ताकि बैलेंस लेकर के आगे बढ़ सकें, वरना ये अकीदे का बहुत अहम तरीन बाब है,
और आप लोग इस पर कई कई किताबें पढ़ चुके हैं और उसे ख़त्म कर चुके हैं, इसलिए उसमें उसकी तफसील में जाने की ज़रूरत मैंने महसूस नहीं किया। सिर्फ कुछ हिंट, कुछ तंबीहात, ताकि हम अपने इस मौजू से उसको जोड़ सकें। सूरतुल आला में एक आयत है, बताइए वो कौन सी आयत है और क्या दोनों के दरमियान मुताबकत है? सूरतुल आला है? नहीं याद है? नमाज का उसमें जिक्र आया और उसके बाद फिर कुछ और कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, उसी को पकड़ना है। सेम चीज़ अभी मैंने पढ़ी है, ये सूरतुल आला ही की है। हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कामयाब लोगों की निशानी ये बताई है। हयात दुनिया, अभी यही आयत तो मैंने पढ़ी थी, तो उसके लिए इतना ज़्यादा परेशान नहीं होना चाहिए, उसी को बस दोहरा दें। पढ़ी हुई चीज़ों को दोहराने में कोई परेशानी नहीं है। कामयाब लोगों की पहचान बताई है अल्लाह ने, कामयाब लोगों की पहचान बताई है। कामयाबी लोगों की तो पहचान है, तज़क्का वज़क्कर इस्मा रब्बिही वसल्ला। अब ये बल जो आया हुआ है, तो इस बल का क्या माना है? नहीं नहीं, बल लिल इज़राब, बल लिल इज़राब, उसको हम अपनी जुबान में झाड़ू कहते हैं। झाड़ू क्या करता है? साफ कर देता है। क्या बोले हो? अच्छा, मैंने ये कलमा जानबूझ के इस्तेमाल किया, क्योंकि इससे पहले जो बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कामयाबी के लिए जिक्र की थी, इस तवज्जो ने उसको साफ कर दिया। अब तक जो बनाया था आपने, सबको साफ कर दिया इसने। कद अफलहा मन तज़क्का वज़क्कर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला। ये जो कुछ आपने इख्तियार किया अपनी कामयाबी के लिए, इस झाड़ू ने सबका काम तमाम कर दिया। अगर ये मौजूद रहेगा तो ये जहर है, किसी को बाकी नहीं रखेगा, किसी में दम नहीं रहेगा। यानी ये खतरनाक चीज है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक हदीस में है, मा तरक्तु बादी फितनतन अदर्र अला रिजाल मिनन निसा। उसके आगे आपने कहा फत्तकुद दुनिया वत्तकुन निसा। उसके आगे आपने कहा फत्तकुद दुनिया वत्तकुन निसा, हालांकि पीछे दुनिया का जिक्र नहीं था, लेकिन फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जिक्र करने के बाद, यानी इस
فتنے کا ذکر کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کا پہلے نمبر پہ ذکر کیا، فَاتَّقُوا الدُّنْيَا وَاتَّقُوا النِّسَا، دنیا میں خاص طور سے عورتوں کے فتنے سے، فَإِنَّ أَوَّلَ فِتْنَةٍ فِتْنَةِ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَانَتْ فِي النِّسَا۔ تو اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے فتنے کو سب سے بڑا فتنہ مردوں کے حق میں قرار دیا، دنیاوی فتنے میں۔ دنیا مکمل فتنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں دنیا مکمل فتنہ، اگر ان تمام فتنوں میں کوئی ایک نام لے کر کے آپ الگ سے اس کو ذکر کرنا چاہیں تو عورت کا فتنہ ذکر کر سکتے ہیں۔ ما ترکت بعدی فتنۃً اضر علی الرجال من النساء، پھر آپ فرماتے ہیں فتقوا الدنیا، دنیا کا یہاں ذکر کیوں کیا گیا؟ جب عورت کی بات ہو رہی ہے کہ وہ مردوں کے حق میں فتنہ ہے تو بیچ میں دنیا کہاں سے آ گیا؟ دنیا کو بیچ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں ذکر کیا؟ ہاں، وہ بھی دنیا کی چیزوں میں سے ہے، بے شک دنیا کی چیزوں میں سے، بیچ میں دنیا، صرف یہ کہہ دینا کافی نہیں تھا فتقوا النساء، دنیا میں فتنا ہے مگر آخرت میں نہیں۔ جب یہ آیا ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء فتقوا النساء، یہ کافی نہیں تھا؟ کیا کیا مجھے سمجھا نہیں، اور فتقوا الدنیا کے بعد فتقوا النساء بولیں تو شادی کریں گے؟ دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو یہ باخبر کیا ہے کہ دنیاوی فتنوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ اس حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ دنیاوی فتنوں سے، دنیاوی فتنوں سے، دنیاوی فتنے بے شمار ہیں، ان فتنوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اس میں خاص طور سے عورتوں کا فتنہ، اس میں خاص طور سے عورتوں پر، دنیا مستقل ایک فتنہ ہے، دنیا کی زندگی، پوری پوری زندگی، پوری لائف ایک فتنہ ہے، دنیا کی پوری زندگی ایک فتنہ ہے۔ تو اگر ایک انسان دنیا کی زندگی میں ہے تو وہ اپنی اس دنیاوی زندگی کو کس طور سے جیے یہ اس کو ڈیسیزن اور فیصلہ لینا ہوگا، تاکہ یہ دنیا اس کے لیے رحمت بن جائے، زحمت نہ بنے۔ اس لیے خاص طور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دنیا کا نام لیا اور پھر عورت کا نام لیا، کہ دنیا کی زندگی کو ہم ذرا سوچ سمجھ کر کے لیں، جس میں سے خاص طور سے عورتوں سے متعلق مردوں کا معاملہ۔ تو کامیابی کے لیے یہ بہت بنیادی چیز ہے ہر انسان کو کہ لا عیش الا عیش الآخرہ، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان احادیث کے اندر بار بار اس بات کی طرف تاکید کیا ہے کہ زندگی تو بس آخرت کی ہے، زندگی تو بس صرف اور صرف آخرت کی ہے، جس میں زوال نام کی چیز نہیں ہے، فنا نام کی چیز نہیں ہے، جس کے لیے صرف بقا ہی بقا ہے، جس میں دو نمبری چیز نہیں، جس میں ہمیشہ، جس میں ہر چیز اعلیٰ اور افضل ترین چیزیں ہی پائی جاتی ہیں، ہر چیز اعلیٰ اور افضل شکل میں جہاں پائی جاتی ہے۔ یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح کی آیات کو سامنے رکھ کر کے یہ بات فرمائی کہ لوگ اس فتنے میں واقع ہو چکے ہیں،
एक और आयत के अंदर देखें आप सूरतुत तकासुर में अल्हाकुमुत तकासुर है ना, हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, अल्हाक अल्हा युल्ही इल्हा के माने गाफिल करना, कि गाफिल कर दिया तुम्हें, सही रास्ते पर चलने से गाफिल कर दिया, सही जिंदगी गुजारने के रास्ते से तुमको हटा दिया। किस चीज ने हटा दिया? दुनियावी चाहतों ने, दुनियावी जमा पूंजी को इकट्ठा करने ने कसरत के साथ, यहां तक कि तुम्हें ऐसा लगने लगा कि यही तुम्हारा मकाम है, यहां से तुमको जवाल नहीं होगा। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तुम्हें तब यकीन आया जब रहमत या ज़हमत के फरिश्ते तुम्हारे सामने आ खड़े हुए रूह निकालने के लिए, तब जाकर के इंसान को होश आया। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यानी पूरी जिंदगी वो इंसान गफलत की जिंदगी ही के अंदर पड़ा रहा। अल्हाकुमुत तकासुर, इन्हीं सब चीजों से इंसान को बाखबर करने के लिए कि इंसान इन हकीकतों को जहन नशीन करे और कभी अपनी असल जिंदगी से मुंह ना मोड़े, बार बार उसी पर फोकस करे। ला आयशा इल्ला आयशुल आखिरा, बताइए किस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कह रहे हैं? लड़ाई लड़ी जा रही है, दुश्मन जो कि पावरफुल दुश्मन है तादाद के एतबार से भी और तैयारी के एतबार से भी, उस दुश्मन के साथ मुकाबला है और बज़ाहिर मुकाबला आसान नहीं है, मुकाबला बहुत टफ है। बचाव की तदबीर और शक्ल इसके अलावा कुछ और नहीं कि दुश्मन को अपने तक पहुंचने से रोक दिया जाए, वो पहुंचने ना पाए। बाद में लोगों ने बचाव की और क्या तदबीरें इख्तियार किए, उस जमाने में तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गड्ढा खुदवा दिए, बाद में और क्या तदबीरें लोगों ने इख्तियार किए बचाव के लिए, फसीलें खड़ी कर दी, किले तामीर करवा दिए कि दुश्मन डायरेक्ट आप तक नहीं पहुंच सकता था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसी तरह का एक काम उन दुश्मनों की वार से और उनके हमलों से अपने आप को बचाने के लिए ये काम खड़ा किया। उसी बीच में जब सहाबा डटे हुए लगे हुए थे, क्या ये सारे के सारे लोग दुनियावी काम में मशगूल थे, खंदक खोद रहे हैं, तो क्या ये सब दुनियावी काम है? जिहाद की तैयारी कर रहे थे वो, यही तो हुआ, जिहाद की तैयारी कर रहे थे, उखरवी काम कर रहे थे, और तब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी पर जोर दे रहे हैं। ऐसा नहीं कि दुनियावी काम में मशगूल थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको याद दिलाया कि भाई कुछ आखिरत की भी तैयारी करो, ऐसा मामला नहीं था। मामला यह था कि वो तैयारी ही में लगे थे, असल तैयारी में, और उसी बीच में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ये बात कही। क्या फ़ायदा हुआ इसका? एक बेदार शख्स को और बेदार करें तो क्या होगा? कोई शख्स बेदार है, पहले से बेदार है, उसको और बेदार कर रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ऐ ईमान वालों ईमान लाओ, उभरेगा उसकी हैसियत को दुबाला करने के लिए कि आप जिस पर लगे हैं यही असल मिशन है। यानी पूरी कुव्वत जो आप सर्फ किए हुए हैं, आप यकीन रखें कि आपने असल मोर्चा संभाला हुआ है, जो आपने कदम उठाया हुआ है यही है असल जिंदगी। ऐसा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको तसव्वुर दे रहे हैं।
तो जब इंसान को ये लग जाए कि मैं गलत रास्ते पर नहीं चल रहा हूँ, बिल्कुल मंजिल वाले रास्ते पर चल रहा हूँ, तो उसके पैरों में कुव्वत आ जाती है, सबात कदमी पैदा होती है और वो पूरी कुव्वत के साथ उसमें डट जाता है, लग जाता है, कमजोरी नहीं आने पाती है। इसलिए उस तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तवज्जो दिलाई कि लोग उसकी तरफ तवज्जो दें और दुनियावी जिंदगी जिसके दामे फरेब के लोग शिकार हो गए हैं, उस दुनियावी जिंदगी से वो रिश्ता अपना बराए नाम और बराए हाजत और ज़रूरत ही रखें। इसमें कलिमा है जो दुआया कलिमा है, फ़ग़फ़िर या फ़ाकरिम या फ़ासलह, ये सब दुआया कलिमात हैं, या फ़बारिक फिल अंसारी वल मुहाजिरीन। इन तमाम के अंदर आप देखेंगे कि नाम किसका पहले आया और बाद में किसका है, मुहाजिरीन। क्या यही हैसियत है उनकी है? हैसियत यही है उनकी जैसे लिखा हुआ है, पहले मुहाजिर हैं और बाद में अंसार हैं। लेकिन सारी रिवायात आप एक से लेकर के और 13 तक देखते चले जाएं, 2 से लेकर के 13 तक, हर जगह पहले अंसार बाद में, ऐसा क्या है? क्योंकि लोग मुहाजिर उनकी मदद किए थे, वही लोग जमीन के मालिक। बाद में अगर नाम उनका लेंगे तो ये कैफियत बदल जाएगी। क्योंकि मुहाजिर हसन तबारकल्लाह काफिये की रियायत करते हुए, काफिये की रियायत करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात कही है। कुछ जुमले ऐसे हैं कुरान और हदीस के अंदर कि वहाँ इस बात की रियायत की गई है कि जुमला एक जैसा बनता चला जा रहा है, यानी उसका आखिरी हिस्सा एक जैसा दिख रहा है। सूरतुन नजम सूरतुत तूर ज़रा पढ़ करके देखें, पढ़िए, देखिए कहाँ कहाँ ख़त्म होने वाला है, अंदाज देखें, बड़ा अच्छे से पढ़िए। क्या लगा? ख़त्म होने वाली जो आयात हैं वो एक ही अंदाज पर ख़त्म हो रही हैं, वो तूर रा पे ख़त्म हो रही है और उससे पहले वो किताब मस्तूर वाओ और फिर रा फी रक्किम मंशूर वल बैतिल मामूर والسقف المرفوع है ना, एक ही अंदाज पे तो सब ख़त्म हो रही हैं। कभी कभार इसकी रियायत से कलाम में खूबसूरती पैदा हो जाती है, जो ज़ुबानो बयान के एतबार से उसकी बड़ी अहमियत है। यहाँ भी इसकी रियायत की गई है, देखिए अल्लाहुम अला आयशा इल्ला आयशुल आखिरा, आखिर में ता है और उससे पहले रा है, फ़ग़फ़िर या फ़ासलह अल अंसारा वल मुहाजिरा, एक जैसा अंदाज है कि नहीं? तो कभी कभार इन सब चीज़ों की रियायत की जाती है। मूसा अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इन दोनों के नामों से हम सब बखूबी वाकिफ हैं, हैसियत क्या है? पहले कौन है, बाद में कौन होंगे और बाद में तरतीब के एतबार से भी और मकाम के एतबार से भी, सह कि पहला मकाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का है और दूसरा मकाम यानी उसके बाद का जो मकाम है वो मूसा अलैहिस्सलाम का है। जरा कुरान की आयत में देखिए, जहां तक पहुंचे थे उसके आगे पढ़ना है,
हाँ पढ़िए उसके आगे, ये कहाँ तक पढ़े थे? बल तो उसेरून अल हयात अद दुनिया वल आखिरत खैरु व अबका इन हाज़ा लफिस सुहुफिल उला सुहुफ इब्राहीम व मूसा सुहुफ इब्राहीम व मूसा। ये देखिए और साथ साथ ये देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया सूरत नज़्म के अंदर अम लम युनब्बा, अम लम युनब्बा व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा। बदल गया ना पूरे कुरान में, वही है जो सूरह आला के अंदर है, जो असल तरतीब है वैसे ही है, लेकिन यहाँ उस तरतीब की रियायत नहीं की गई है, वो तरतीब बाकी नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम का नाम पहले और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बाद में। अम लम युनब्बा बिमा फी सुहफ मूसा व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा अल्ला तज़िरु वाज़िरतु विज़्रा उख़्रा। तो इस बात की रियायत यहाँ की गई है नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कलाम में। ये दुआया कलाम है जो अंसार और मुहाजरीन दोनों के लिए किया गया है। मर्तबा बताना मकसूद नहीं है कि किसका मर्तबा बड़ा है किसका मर्तबा छोटा है, यहाँ वो बताना मकसूद नहीं है। दूसरी नुसूस हैं उनके मर्तबे को बताने के लिए, उनकी हैसियत को वाज़े करने के लिए। यहाँ दुआ मकसूद है, यहाँ दुआ मकसूद है दोनों कौमों के लिए, मुहाजरीन के लिए भी और अंसार के लिए भी। आए माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक। इकट्ठा करने का एक फायदा ये भी है, इकट्ठा करने का, रिवायात को इकट्ठा करने का ये एक जबरदस्त फायदा। देख रहे हैं फायदा सामने आया कि यहाँ वो तरतीब बरकरार नहीं रखी गई, तो उनकी उनकी हैसियत के एतबार से, उनके मकाम और मर्तबे के एतबार से जो तरतीब आनी चाहिए वो तरतीब यहाँ मज़कूर हो गई। अल्लाह मुबारक। तो यहाँ कहा गया फ़ाग़फ़िर लिल्मुहाजिरीन वल अंसार दोनों में, हालांकि उससे पहले वाला जो है फ़ाग़फ़िर लिल्अंसार वल मुहाजिर जो 11 नंबर का है, लेकिन जस्ट उसके बाद जो दोनों हैं उसमें असल तरतीब के एतबार से जिक्र किया गया है। खैर, यह मकसूद दुआ है, इन तमाम के अंदर मकसूद दुआ है, मुहाजिरीन के लिए दुआ और अंसार के लिए दुआ, और दुआया कलिमात में तादुद है, अलग अलग कलिमात के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई है। मग़फ़िरत की भी दुआ फरमाई और इस्लाह और दुरुस्तगी की भी दुआ फरमाई, यानी अल्लाह रब इस्लाह का क्या माना या मग़फ़िरत का क्या माना है? सही को जानना, सही हो जाना। अच्छा, इस्लाह के माना, इस्लाह का क्या माना है? इस्लाह किसे कहते हैं? खराब चीज को दुरुस्त चीज से बदलना, बेहतर कर। हाँ हाँ, किसी भी चीज को सालेह बनाना, किसी भी चीज को सालेह बनाना उसको इस्लाह कहते हैं। किसी भी चीज को सालेह बनाना वो इस्लाह है, यानी ठीक करना, दुरुस्त करना, इस काबिल करना कि वो नफा बख्श हो सके, किसी के काम आ सके। अब अगर दो लोगों के बीच में कुछ इख्तलाफ हो गया है
तो इख्तलाफ तो लोगों के लिए क्या होगा, नुकसान और ज़र्र का है, नुकसान और ज़र्र का सबब बनेगा। तो अब उसको सालेह कैसे बनाया जा सकता है, हैं भाई, तनाज़ा हो गया ना, दो लोगों के बीच में इख्तलाफ हो गया है, तो इख्तलाफ तो दोनों के लिए वो ज़र्र और नुकसान का बाइस होगा। और ये ज़र्र और नुकसान कभी सिर्फ दिलों की हद तक रहता है कि नफ़रत और बोग़्ज़ नाम की चीज़ दिलों में आ जाती है एक दूसरे के ख़िलाफ़, और कभी ज़ाहिर तक इसका असर पहुंच जाता है। ज़ाहिर से मुराद हाथ, जिस्म, कैसे, क्या शक्ल उसकी बनती है, फयुरिदुहादा वयुरिदुहादा وخيرهم الذي يبدا بالسلام। जिस्मानी नुकसान उसका यह होता है कि मिलते हैं एक दूसरे के साथ लेकिन दुआ सलाम भी नहीं करते, मिलते हैं पर दुआ सलाम के बगैर ही अलग हो जा रहे हैं, ऐसा नहीं होता। ये वो नुकसान है जो अंदरूनी नुकसान से निकल करके ज़ाहिरी नुकसान तक पहुंच जाते हैं। तो अंदरूनी नुकसान दिल के अंदर छिपा हुआ है और ज़ाहिरी नुकसान जो सामने आ रहा है कि वो सामना करना नहीं चाहता, एक दूसरे का सामना करना नहीं चाहता, ये ज़ाहिरी नुकसान है। और ये ज़ाहिरी नुकसान जो आता है उस दिली नुकसान के नतीजे में, उस नुकसान के नतीजे में, यानी जब वो चीज़ दिल के अंदर पैदा होना शुरू हो जाती है तो ऑटोमेटिक जिस्म उससे बच बचा करके चलना कोशिश करता है। तो जिस्मी मामला जो भी है, बदनी जो भी मामला इंसान का सामने आता है वो फर और नतीजा होता है, शाख होती, उस कुर और उस नापसंदीदगी और उस बोग्ज़ और उस नफ़रत और उस दुश्मनी जो दिल के अंदर आ गई है। तो अब काम क्या है इसलाह का, इसलाह का काम क्या है, वो शक्ल बताइए ताकि वो मुसालत हो जाए उसका, आए कह रहे हैं जिसका हक वो दे दिए जाए और मोहब्बत बढ़ जाए। नहीं, काम क्या करना चाहिए कि जिससे इसलाह हो जाए, सुलह करवाई जाए। कैसे होगी सुलह, रंजिश तो दिल के अंदर है, वो समझ में नहीं आएगा दूर हुई कि नहीं। काम कैसे करें, गंदगी को छेड़ेंगे तो उससे बदबू निकलेगी, नहीं भाई उसका तज़किरा करेंगे तो उसमें वो निकलेगा कि नहीं, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती चली जाएगी। हसन, तज़किया तज़कीर ये सब ज़रूरी हैं लेकिन अमली तौर पर जो काम करना है वो है सलाम करवाना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वखैरुहुम अल्लज़ी यब्दौ बिस्सलाम, आप दिल के बारे में कुछ नहीं कह सकते, आप तज़कीर कर दीजिए और आप तज़किये के ताल्लुक से कुछ चीज़ें बता दीजिए लेकिन हमें नहीं मालूम कि उसका क्या मकाम है, कहाँ तक पहुँचा मामला। जब तक आप एक दूसरे से सलाम कलाम ना करवा दें आप मत हटें, ये काम आपका है। बाकी दिल साफ हुआ नहीं साफ हुआ ये रब जानता है बेहतर, हम नहीं जानते, वो लोग जाने उनका रब जाने। लेकिन हमारी और आपकी जो जिम्मेदारी बनती है वो ये कि जिस्म जो दोनों का अलग अलग हो गया है इकट्ठा करें आप, कि भाई नहीं चलेगा ऐसे। या एक घर के अंदर अगर बाप बेटे के दरमियान, भाइयों भाइयों के दरमियान, मियाँ बीवी के दरमियान कोई ऐसा मामला चल रहा है, नहीं चलेगा, सलाम करो।
हाल चाल लो, एक दूसरे के दुआ करो। वो कह रहा है हमारे दिल में नहीं बैठ रहा, कहे जुबान से कीजिए, दिल से किसने कहा करने के लिए? हमारा दिल कबूल नहीं कर रहा, छोड़िए दिल को, आप जुबान से जो कर सकते हो कीजिए, बस इतना ही करना है आपको। दिल को बीच में मत लाएं, दिल को लाएंगे तो मामला वहीं ठप पड़ जाएगा, क्योंकि उस मजलिस में दिल की सफाई नहीं होगी। उस मजलिस के अंदर दिल की सफाई मुकम्मल तौर से नहीं होगी। हमें जो काम करना है वो डरा के, धमका के, सवाब उम्मीद और क्या चीजों करके बस दोनों को एक दूसरे से मिला देना है, एक दूसरे से जोड़ देना है और जोड़ते रहना है, जोड़ देना है और जोड़ते रहना है। जब ये सिलसिला इंसान करता रहेगा तो एक वक्त आएगा उसका दिल भी साफ हो जाएगा। जाहिर के असरात बातिन ही पर नक्श होते हैं, तो दिल से शुरू करेंगे तो उसका उसके अंजाम की खबर ना आपको हो सकती है ना किसी दूसरे को हो सकती है, क्योंकि वो छिपी हुई चीज है। जाहिर से काम कीजिए कि ये जाहिरी नुकसान सामने ना आने पाए। इख्तलाफ राय हो गया है, कोशिश कीजिए कि इख्तलाफ इख्तलाफ की हद तक रहे, इनकता ना आने पाए। वो इनकता जो कल पढ़े थे वो नहीं, यहां जिस्म का एक दूसरे से जो अलग थलग होने वाला मामला है वो ना होने पाए। मैंने 15 मिनट कहा था लेकिन उसके ज्यादा हो गया, क्योंकि मैं चाह रहा था कि इस चीज को आप पूरा करके बंद कर दें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नबीना मुहम्मद वाला आलिहि वसहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।